بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد محترم حضرات اور خواتین اسلام، آداب زندگی اس سلسلے کا ایک اور درس آج آپ کے سامنے پیش کرنے جا رہا ہوں. آج ہم بات کریں گے کھانے پینے کے آداب کے سلسلے میں. کھانا پینا انسان کی بنیادی ضرورت ہے، بغیر کھائے بغیر پیے انسان زندہ نہیں رہ سکتا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے کھانے اور پینے کو انسان کی ضرورت بنایا ہے، لیکن اسلامی شریعت ہم اور آپ کو یہ بات سکھاتی ہے کہ تمہاری ضرورت اپنی حد میں رہنی چاہیے، حد سے آگے نہیں جانی چاہیے. اور دوسری چیز یہ ہے کہ اس ضرورت کو پورا کرنے کا بھی ایک سلیقہ، ایک تہذیب ہے، اس کا تمہیں پاس و لحاظ رکھنا چاہیے. تو اسلامی شریعت نے کھانے پینے کے جو آداب ہم اور آپ کو سکھلائے بتلائے ہیں، ان آداب کا آج ہم تذکرہ کرنے جا رہے ہیں. سب سے پہلا ادب جو اسلامی شریعت سے ہم اور آپ کو ملتا ہے وہ یہ کہ لقمہ حلال ہونا چاہیے. جو چیز آپ کھا رہے ہیں، جو چیز آپ پی رہے ہیں، وہ حلال ہونا چاہیے. اب یہ حلال ہونے کے دو مطلب ہیں. ایک تو چیز فی نفسی ہی حلال ہونی چاہیے، یعنی اللہ کی حرام کردہ چیزوں میں سے نہیں ہونی چاہیے. جیسے خنزیر ہے، یا غیر اللہ کے نام پہ ذبح کیا گیا جانور ہے، یا ایسے ہی مردار ہے، ان کا کھانا اسلامی شریعت نے حرام قرار دیا ہے. اور پینے کے معاملے میں شراب کو اسلام نے حرام قرار دیا ہے. تو آدمی کو حلال کھانا چاہیے، اس کا ایک مطلب یہ کہ اللہ کی حرام کردہ چیزوں سے آدمی کو پرہیز کرنا چاہیے. اور اس کا ایک دوسرا مطلب یہ بھی ہے کہ جو چیزیں اللہ تعالیٰ کی حلال کردہ ہیں، ان حلال کردہ چیزوں کو جائز طریقے سے حاصل کر کے کھانا چاہیے. جیسے کوئی آدمی محنت کر کے کما رہا ہے، لیکن یہ محنت کہاں لگ رہی ہے؟ ناجائز تجارت میں لگ رہی ہے، سودی کاروبار میں لگ رہی ہے، سودی معاملات میں اس کا لین دین ہے، یا کسی بھی شرعی مخالفت کے ذریعے جس کے ذریعے حاصل کیا جانے والا لقمہ یا پانی کا گھونٹ حرام ہو جائے، ایسے کسی راستے سے کما کر کھایا جانے والا لقمہ حرام لقمہ قرار پاتا ہے. چیز حلال ہے، لیکن جس ذریعے سے اسے حاصل کر رہا ہے اس کی وجہ سے یہ چیز حرام قرار پاتی ہے. تو اسلامی شریعت ہم اور آپ کو سکھاتی ہے کہ سب سے پہلا ادب یہ کہ تمہارے پیٹ میں جو چیز جاتی ہے وہ حلال ہونا چاہیے، اس کا خیال رکھو. اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا کلوا من طیبات ما رزقناکم. اے ایمان والو، ہم نے جو تمہیں رزق دیا ہے اس میں سے پاکیزہ چیزیں کھاؤ. مفسرین نے لکھا پاکیزہ سے مراد حلال ہیں. اسلامی شریعت نے ہم اور آپ کو حلال کھانے، رزق حلال کا اہتمام کرنے کا حکم دیا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بڑے واضح الفاظ میں بیان فرمائی کہ ما نبت من سحت فالنار اولى بها. انسان کے جسم کا جو حصہ حرام مال سے پروان چڑھتا ہے، حرام چیز سے پروان چڑھتا ہے، تو ایسی چیز جہنم ہی کے لائق رہ جاتی ہے، ایسا جسم پھر جہنم میں جلائے جانے کے لائق ہی رہ جاتا ہے. تو اسلامی شریعت نے ہم اور آپ کو پہلا ادب یہ سکھایا ہے کہ لقمہ حلال کا ہونا چاہیے، رزق حلال ہمارے پیٹ میں جانا چاہیے، جو کھائیں جو پئیں وہ حلال ہو، وہ حلال طریقے سے کمایا ہوا حاصل کیا ہوا ہو، ناجائز اور حرام طریقے سے کھایا جانے والا لقمہ یا پانی کا گھونٹ انسان کی دنیا اور آخرت دونوں میں اس کے حق میں نقصان دہ ثابت ہوتا ہے. یہ پہلا ادب ہے جو اسلامی شریعت ہم اور آپ کو سکھاتی ہے کہ ہم اور آپ اس کا خیال رکھیں. دوسرا ادب، یہ بڑا اہم ادب ہے، یہ بڑا اہم ادب ہے، اور وہ ادب یہ ہے کہ جب آپ کھائیں پیئیں تو آپ کی نیت کیا ہونی چاہیے. عام طور پر بہت سارے لوگ کھاتے پیتے اس لیے کہ بھوک لگتی ہے،
प्यास लगती है, भूख लग रही है खा रहा हूं, प्यास लग रही है पी रहा हूं, जायज है, कोई हरज नहीं। आपने खाया पिया खत्म हो गया, बात वहीं तक खत्म हो गई। लेकिन अगर आदमी अपने खाने पीने में नीयत यह करे कि इस खाने के जरिए जो कुव्वत हासिल होगी इसे अल्लाह की बंदगी की राह में इस्तेमाल करूंगा, अल्लाह की नाफरमानी में इस्तेमाल नहीं करूंगा, इस नीयत की वजह से आपका खाना पीना भी सवाब का काम बन जाता है। आपका खाना पीना है, लेकिन नीयत की वजह से आपका खाना पीना, ये खाना पीना आपके लिए सवाब का बाइस बन जाता है। ये बड़ा अहम अदब है जिसे हम और आपको याद रखना चाहिए। इसीलिए बाज अहले इल्म एक बात कहा करते थे सलफ सालिहीन में से कि अनियतु तिजारतुल उलमा, नीयत जो है ये उलमा की तिजारत है। यानी अहले इल्म जानकार लोग, इल्म रखने वाले, वाकिफियत रखने वाले अपनी नीयतों के जरिए बहुत सारी वो चीजें कमा लेते हैं जो आम लोग ला इल्मी की वजह से नहीं कमा पाते। जैसे यही मसला है कि खाना पीना, एक आम आदमी सिर्फ खाना पीना अपनी जरूरत समझता है, लेकिन अगर वही कोई आदमी जानकार हो, इल्म वाला हो, और आप आज इल्म वाले हो गए ये मसला जानने के बाद, आप अगर ये नीयत करें कि हम अल्लाह तबारक व तआला की बंदगी के लिए ताकत हासिल करेंगे इस खाने से, इस पीने से, तो फिर आपको इस पे अजर मिलेगा। ये मसला हम और आपको याद रखना चाहिए। ये दूसरा अदब है जो हम और आपको याद रखना चाहिए। खाने और पीने से मुताल्लिक तीसरा अदब और बड़ा ही अहम अदब है, वो ये कि आदमी को आम तौर पर जो उसकी आदत है वो ये होनी चाहिए कि एक तिहाई पेट ही वो खाना खाए। यानी अपने पेट को पूरी तरह भरने के बजाय एक तिहाई, 1/3 हिस्सा ही सिर्फ अपने पेट का भरे। इतना ना खाए कि आदमी के गले तक, खलक तक आ जाए, इतना ना खाया करे। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुनन तिर्मिदी की रिवायत है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आदम के बेटे ने अपने पेट से ज्यादा बुरा बर्तन नहीं भरा है। यानी जो आदमी भर भर पेट खाता है तो ये इस्लामी शरीयत की नजर में नापसंदीदा है। फिर अल्लाह के नबी ने आगे फरमाया, फइनखाना वला बुद, अगर वाकई खाना ही है तो क्या करना है, फसुलुसुन लितआमिक, 1/3 हिस्सा खाने के लिए रखो, वसुलुसुन लिशराबी, और एक तिहाई, 1/3 हिस्सा अपने पीने के लिए, पानी वगैरह के लिए रखो, और वसुलुसुन लिनफसी, अपने पेट का, मैदे का एक तिहाई हिस्सा अपनी सांस खेलने के लिए बाकी रखो। सुभान अल्लाह, अहले इल्म ने उसका जाबिता यह रखा है कि कैसे आदमी को पता चलेगा कि आदमी की जरूरत एक तिहाई हिस्से के बराबर पूरी हो चुकी है। कहा आदमी उस वक्त तक ना खाए जब तक भूख लगे, अब तो आदमी को भूख जब तक ना लगे तब तक ना खाए, और जब खाना भी शुरू करे तो जैसे ही भूख जरा मिटे आदमी अपना हाथ रोक ले। ये नहीं कि पेट बिल्कुल भर जाए उस वक्त तक खाता रहे। हां, इस्लामी शरीयत वहीं इस बात की भी छूट देती है, कभी कोई खाना पसंद आ गया, कभी कोई चीज आ गई, अब अगर आदमी इक्का दुक्का मर्तबा भर पेट खा लेता है तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इसका सबूत मिलता है कि कभी कभार आदमी भर पेट अगर खाता है तो ऐसा खाना दुरुस्त है। लेकिन आदत जो आदमी की होनी चाहिए वो यही कि 1/3 हिस्सा, अपने पेट का एक तिहाई हिस्सा ही आदमी को खाना चाहिए, और बकिया एक तिहाई हिस्सा पानी पीने के लिए रख लेना चाहिए, और एक तिहाई हिस्सा खाली ही रखना चाहिए सांस खेलने के लिए। आप यकीन करें, अतिब्बा ने लिखा है, जो तबाबत करते हैं हकीम हजरात जो हैं, उन्होंने मुकर्रर ये लिखा है कि जो आदमी अपने खाने में इस सुन्नत का पाबंद, इस अदब का पाबंद हो जाता है, वो अपनी जिंदगी में बेशुमार बीमारियों से बचा लिया जाता है। अल्लाह तबारक व तआला के दिए हुए ये आदाब, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जबानी सिखाए गए ये आदाब, इसमें हमारे अपने फवाइद हैं। और सबसे बड़ा फायदा यह है कि एक तो आदमी की सेहत बनी रहती है, दूसरा यह कि खूब खा लेने के बाद तबीयत बोझल हो जाती है, इबादत मुश्किल हो जाती है, अपने काम मुश्किल हो जाते हैं, आदमी की जो नशात है, जो चुस्ती है, जो हरकत आदमी के अंदर है वो हल्की हो जाती है। इन सब चीजों से आदमी पाक रहता है, आदमी सेहतमंद रहता है, और जो गिजा खाता है वह गिजा पूरी की पूरी इंसानी जिस्म की ताकत बनती है। बड़े फायदे हैं इसके अंदर, मकसद उन सारे फायदों को गिनाना नहीं, बस एक बात याद दिलाना कि ये अदब है
कि आदमी अपने खाने में इसका लिहाज रखें कि उसे वन थर्ड हिस्सा ही खाना चाहिए और वन थर्ड हिस्सा पीना चाहिए और वन थर्ड हिस्सा पेट का खाली रखना चाहिए। इमाम तिर्मिजी ने इस हदीस को रिवायत किया और हसन करार दिया है। अगला अदब जो चौथा अदब है जो आज के इस दर्स में आपके सामने पेश करना, यह अदब भी बड़ा अहम है और वो अदब ये है कि अगर आप अकेले खा रहे हैं तो जो आपने अपने बर्तन में ले लिया वो आपका अपना है, आप खाते जाइए, कोई हर्ज नहीं। लेकिन अगर कहीं जमात में हैं, ग्रुप में हैं, कई लोग एक साथ शरीक हैं, तो नबी अलैहिस्सलाम से हजरत अब्दुल्लाह इब्ने उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा रिवायत फरमाते हैं, सही बुखारी और मुस्लिम की रिवायत है कि नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, कहा कि तुम्हारे लिए दुरुस्त नहीं होगा कि एक साथ दो खजूरें उठाकर खाओ। अरब के लोग खजूरें खाने के आदि थे, सामने खजूर रखी होती थी, तो कहा कि आदमी जब मजलिस में हो तो एक बार में एक खजूर खानी चाहिए, जब वो खत्म हो जाए तो फिर दूसरी खानी चाहिए, फिर तीसरी उठानी चाहिए। मजलिस में हो तो आप दो दो उठाकर खाएं ताकि ज्यादा खा लें, आपको ज्यादा पसंद है या आपको भूख ज्यादा लगी है या आपको ख्वाहिश ज्यादा हो रही है, यह नापसंदीदा आदत है इस्लामी शरीयत की नजर में। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हजरत अब्दुल्लाह इब्ने उमर फरमाते, अल्लाह के नबी ने जब लोगों के साथ आदमी रहे तो एक साथ दो दो खजूरें खाने से मना किया, इल्ला इनके, ऐसा खाने से पहले मजलिस के सारे लोगों से इजाजत ले ले कि भाई देखो मैं दो दो उठाकर खा रहा हूं, क्या आप मुझे इजाजत दे रहे हैं? अगर वो लोग इजाजत देते हैं तो ठीक है, लेकिन अगर वो इजाजत ना दे तो फिर आदमी को ऐसा करने से परहेज करना चाहिए। तो अदब ये है कि जब आप लोगों के साथ रहेंगे तो कोशिश ये कीजिए कि आप एक हिस्सा खाएं, अपनी तरफ से खाएं और सबके बराबर खाएं, ये बड़ा अहम अदब है। और बेहतर तो ये होगा कि आदमी ये कोशिश करे कि दूसरों से जरा कम खाए, कि इसमें आदमी के अखलाक नजर आते हैं, इसमें आदमी का जो है हुस्न अखलाक झलकता है। तो हजरत अब्दुल्लाह इब्ने उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा ने यह अदब बयान किया कि जब आदमी मजलिस में रहे, चाहे वो मजलिस कोई आम मजलिस हो या आपके अपने घर वालों के साथ आप बैठे हो, लेकिन अगर एक से जायद लोग बैठे हो तो ऐसा कभी नहीं होना चाहिए कि तेजी से हाथ बढ़ाकर आप दो खजूर उठा रहे हैं, आप दो दो चीजें खा रहे हैं, ऐसा नहीं होना चाहिए। सबके बराबर खाएं और सबसे कम अगर खाएं तो और ज्यादा बेहतर है। यह अदब है जो इस्लामी शरीयत ने हम और आपको सिखाया है। एक अदब यह भी है कि आदमी को चाहिए कि जब खाने के लिए बैठे तो खाने से पहले आप खुद अपनी फरमाइश पे तैयार करवाइए, बेहतर से बेहतर मंगवाइए, जहां आपका इख्तियार चलता है अच्छे से अच्छा इंतजाम कीजिए, करवाइए। लेकिन जब एक मर्तबा दस्तरखान पे बैठ जाए, चाहे आपकी फरमाइश के मुताबिक आया है या फिर ये कि आप किसी के यहां मेहमान हुए हैं या आपके सामने वो खाना आ गया है, तो अदब यह है, आपको पसंद आ रहा है खाइए, नहीं पसंद आ रहा है अपना हाथ रोक लीजिए, लेकिन खाने पर आयब ना लगाइए, खाने पर जो है कमेंट ना पास कीजिए। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में सहाबी नकल करते हैं कि माअब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताआमन कत्तु इदा इश्तहा अकला। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यह मामूल था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी किसी खाने पर आयब नहीं लगाया, आपने आयब नहीं निकाला किसी खाने के अंदर। आदत यह थी कि जो पेश किया जाता अगर आपको पसंद आता तो खा लेते, और अगर पसंद नहीं आता तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपना हाथ रोक लेते, छोड़ देते, लेकिन खाने में कोई आयब नहीं लगाते। ये हमारे और आपके घरों के अंदर बहुत होता है कि आप इस चीज को जो है इसके फायदे और नुकसानात को देखना चाहे बहुत सारे, मैं एक पहलू सिर्फ आपके सामने जिक्र करूं। घर की खवातीन रोजाना खाना बनाती हैं, कभी किसी दिन थोड़ा बहुत ऊंच नीच हो जाए तो हमारी जबान से बेसाख्ता ऐसे तबसरे निकलते हैं जिससे उनकी दिल शिकनी होती है। ठीक है, जो हर दिन अच्छा बनाती, किसी एक दिन उनसे थोड़ी सी चूक हो गई तो हमारे तबसरे की वजह से उनका दिल टूटे, ऐसा तो नहीं होना चाहिए। आपको पसंद नहीं आ रहा है तो हाथ रोक लीजिए, हां बगैर आयब लगाए हुए अगर आप घर में अच्छे अंदाज में इत्तला देने के लिए आप बताते हैं आज नमक कम है थोड़ा सा नमक दे दीजिए वगैरह, जिसमें आयब लगाना मकसूद नहीं है बल्कि आप उनके साथ वो आपको पूछ रहे हैं कैसा बना है, तो आप अगर बताते हैं कि अच्छा बना है लेकिन कल के मुकाबले में आज जरा मजा कम है लेकिन परसों अच्छा है, पूछने पर तबादले ख्याल एक अलग मसला, लेकिन आगे बढ़कर
कमेंट पास करना, तबसरे करना, अपनी तरफ से एक हुक्म लगाते जाना इस्लामी शरीयत के नजर में यह खिलाफ अदब है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यह तरीका था कि मा हजर, जो हाजिर होता अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खाते, पसंद आता तो खा लेते, नहीं पसंद आता तो अल्लाह के नबी अपना हाथ रोक लेते, लेकिन खाने पे ऐब नहीं लगाया करते थे। यह भी एक अदब है खाने पीने का, मुतका के आदाब में से, इसका हम और आपको ख्याल रखना चाहिए। इस्लामी शरीयत ने खाने पीने के जो आदाब हम और आपको सिखलाए हैं, उन आदाब में से एक अदब है खाने से पहले और खाने के बाद हाथ धुलना चाहिए, या धो नहीं सके तो खाने के बाद कम से कम हाथ पोछ लेना चाहिए किसी कपड़े में, या जैसे टिश्यू पेपर वगैरह होता है, लेकिन अपना हाथ साफ कर लेना चाहिए। खाने से पहले क्यों साफ किया जाए? हो सकता है आपके हाथ में गंदगी हो, मैल कुचैल हो, जो आपको दिखाई नहीं देता है, लेकिन जब आप खाएंगे तो मैल कुचैल आपके पेट में जाएगा और आपकी बीमारी का सबब बन सकता है। और नए हालात में तो आप जानते ही कितनी सख्ती के साथ वबा की वजह से ताकीद की जाती है कि आदमी को बार बार हाथ धोते रहना चाहिए और खाने पीने से पहले तो लाजिमन हाथ धुलना चाहिए। यह अदब हमें कहां से मिलता है? इस्लामी शरीयत के अमूमी जो अहकाम हैं कि इस्लाम हर अच्छी बात का हुक्म देता है, हर बुरी बात से रोकता है, हर नुकसान पहुंचाने वाली चीज से बचने की तलकीन करता है, तो इस्लामी शरीयत के इन अमूमी अहकाम से यह अदब माखूज है कि अगर खाने से पहले आदमी के हाथ में कोई गंदगी हो तो खा धुल लेना चाहिए। अब मान लीजिए किसी का हाथ साफ है, किसी का हाथ साफ है, कैसे साफ है? अभी थोड़ी देर पहले वजू करके फारिग हुआ है, नमाज पढ़ के फारिग हुआ है, या फिर अभी हाथ मुंह धुल के आया किसी जरूरत के लिए, हाथ साफ है, तो क्या खाने पर बैठते हुए अलग से फिर हाथ धुलना चाहिए? सही मसला यह है कि ऐसा कोई अदब नहीं है, ऐसा कोई अदब खाने के वक्त अलग से हाथ धुलने का नहीं, लेकिन यह जरूर है कि खाने से पहले हाथ साफ है कि नहीं इसका ख्याल रखना चाहिए, और खाने के बाद भी आदमी को इस बात का ख्याल रखना चाहिए कि खाने के बाद भी आदमी को अपना हाथ साफ कर लेना चाहिए, इसलिए कि खाने के बाद कुछ चीजें हाथों से लगी रहती हैं। इस्लाम ने अदब यह सिखाया खाने के बाद आदमी को अपनी उंगलियां चाट लेना चाहिए, साफ कर लेना चाहिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा या तो खुद चाट ले या दूसरे को चटा दे। दूसरे को कैसे चटाएंगे? अगर ऐसा आपका जो है घर का कोई फर्द है, मियां बीवी के दरमियान हो सकता है, औलाद के वालिदैन के दरमियान हो सकता है, अगर यह हो सकता है तो खुद चाट ले या दूसरे को चटा दे अपनी उंगली, लेकिन खाने के बाद आदमी को जो है उंगलियां चाट लेना चाहिए, उसके बाद हाथ या तो धुल ले या फिर आदमी अपने हाथ को जो है पोंछ ले, ये इसका एहतमाम आदमी को करना चाहिए। इस्लामी शरीयत ने खाने पीने के जो आदाब सिखाए हैं उनमें से एक अहम अदब यह भी है कि आदमी को चाहिए कि खाते हुए टेक लगाकर ना खाए, और इसी तरह औंधे मुंह यानी मुंह के बल लेटे हुए, पेट के बल लेटे हुए ना खाए। इन दोनों हालतों में खाने से इस्लामी शरीयत ने मना किया है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से यह हदीस मरवी है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ला आकुलु व अना मुत्तकी, मैं टेक लगाए हुए बैठकर नहीं खाऊंगा। क्या मतलब है टेक लगाए हुए बैठकर खाने का? बाज लोगों ने इसका गलत मतलब समझा कि कुर्सी पर बैठकर खाने से मना किया, इसलिए कि कुर्सी पर टेक लगाने के लिए पीछे सहारा होता है, इसलिए इस पर बैठकर खाने से मना किया। नहीं, ऐसा मतलब नहीं। इसका मतलब अहले इल्म ने लिखा है कि आदमी टेक लगाकर अगर पीछे ऐसे बैठकर अगर खाता है पीछे की तरफ हटा हुआ, तो इसके कम से कम दो नुकसान होते। एक तो यह अंदाज मुतकब्बिराना है, यह अंदाज मुतकब्बिराना है कि आदमी बिल्कुल टेक लगाए ठाट से बैठे और बैठकर खाए पी, यह तकब्बुर वाली बात है। और वहीं दूसरी बात अहले इल्म ने लिखी कि आदमी जब सामने झुककर खाता है तो वो जो एक तिहाई खाने की बात है, 1/3 हिस्से तक ही खाने की बात है, झुकी हुई हालत में खाता है तो पेट भरा हुआ जल्दी महसूस होने लगता है, तो आदमी 1/3 पर रुक सकता है। पीछे टेक लगाकर अगर आदमी ऐसे बैठा रहे तो फिर आदमी खाता जाएगा और पेट खुला रहेगा, तो आदमी का पेट भरता जाएगा और आदमी उस हद से आगे खाएगा जितना उसे खाना चाहिए, जो कि अच्छी चीज नहीं, अच्छी आदत नहीं। चाहे सबब यह हो या कुछ और, लेकिन नबी अलैहिस्सलाम का यह अदब हमें याद रखना चाहिए, ला अकुलु वा अना मुत्तकी, मैं
टेक लगाए हुए बैठकर नहीं खाऊंगा, नहीं खाता हूं। यह नबी अलैहिस्सलाम का सिखाया हुआ अदब है। इसी तरह प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से यह बात भी मरवी है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दो किस्म के बैठकों से, यानी खाने के ऐसे दो बैठकों से मना किया। एक ऐसे दस्तरखान पे खाना जिस दस्तरखान पे शराब पी जा रही हो, आप नहीं पी रहे लेकिन उसी दस्तरखान पे कोई और शराब पी रहा है, इसे इस्लामी शरीयत ने मना किया कि ऐसी जगह आप बैठ के नहीं खा सकते। आप नहीं खा रहे, नहीं पी रहे, लेकिन ऐसे लोगों के साथ जो लोग आपकी मजलिस में या आपके दस्तरखान पर बैठकर शराब पी रहा है या कोई हराम चीज खा रहा है, तो आप उसके साथ अपना दस्तरखान शेयर नहीं कर सकते। और दूसरा तरीका जिससे अल्लाह के नबी ने मना किया यही था कि अल्लाह के नबी ने मना फरमाया कि आदमी मुंह के बल लेटा हुआ हो और खाना खाए, ऐसी चीज से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया। ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिखाए हुए आदाब में से है कि आदमी टेक लगाकर भी ना खाए और आदमी ऐसी मुंह के बल लेट कर भी ना खाए। इस्लामी शरीयत का सिखाया हुआ ये अदब है। हाजिर गिरामी, आज के दर्स में हम लोग अपने आप को यहीं रोक लेते हैं। खाने पीने के आदाब का सिलसिला अभी जारी है, कल के दर्स में हम लोग उन आदाब का तज़किरा मुकम्मल करेंगे। अल्लाह से दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला मुझे और आप सभी हजरात को, ख्वातीन को, इन आदाब की पाबंदी करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन व आखिर दुआना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।